हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। तो देखिए, आज हमारे पास एक एफ&डी का टावर होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। देखिए, ये 2 चैनल का होम थिएटर होता है, जिसका मेन यूनिट हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है। दूसरा सिर्फ और सिर्फ स्पीकर होता है, तो वो हमारे पास रिपेयर होने के लिए नहीं आया है। तो देखिए, इसमें कस्टमर का कंप्लेन ये है कि इसमें सप्लाई तो आ रहा है, लेकिन ये चल नहीं रहा है। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसमें सप्लाई देकर दिखाते हैं। देखिए, सप्लाई दे दिए। सप्लाई देने के साथ साथ देखिए, यहाँ पर स्टैंड बाई का लाइट ग्लो कर रहा है। देखिए, स्टैंड बाई का लाइट ग्लो कर रहा है। हम इसको यहाँ से पावर देकर ऑन किए, यानी कि हम यहाँ से इसको ऑन किए। यहाँ पर ये देखिए ब्लूटूथ मोड पर आ गया। अब ब्लूटूथ मोड पर आने के बाद सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसको अपने फोन से एक बार कनेक्ट करके दिखाते हैं। ये हमारे पास नो साउंड में रिपेयर होने के लिए आया है। देखिए, जैसे ही हम इसको अपने फोन से कनेक्ट किए, देखिए यहाँ पर फेंडा T0660X करके आया। अब देखिए, अब हम एक इसमें सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं। देखिए, हम इसमें एक NCS सॉन्ग प्ले कर दिया है, और देखिए ये हमारा फोन इस ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट है, लेकिन फिर भी ये साउंड नहीं दे रहा है। देखिए, जबकि इसका वॉल्यूम भी फुल है। हम यहाँ से और स्पीकर बढ़ाकर दिखा देते हैं। देखिए, इसका और हम वॉल्यूम बढ़ाकर दिखाते हैं। देखिए, यहाँ भी वॉल्यूम 30 है, यहाँ पर भी वॉल्यूम मैक्सिमम है, और यहाँ पर भी हम आपको वॉल्यूम दिखाते हैं। देखिए, यहाँ पर भी हमारा फुल साउंड है, लेकिन इसमें थोड़ा सा भी साउंड नहीं आ रहा है। कस्टमर का कंप्लेन यही है कि ये इसमें सप्लाई तो आ रहा है, लेकिन ये बज नहीं रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस होम थिएटर को किस तरीके से रिपेयर किया जाएगा, इसमें क्या समस्या है, कैसे ये रिपेयर होगा, स्टेप बाय स्टेप हम आपको समझाने वाले हैं। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस होम थिएटर में से सप्लाई को निकाल देते हैं। सप्लाई निकालने के बाद हम सबसे पहले इस होम थिएटर को खोलते हैं। खोलने के बाद हम आपको स्टेप बाय स्टेप इसको किस तरीके से रिपेयर किया जाएगा हम आपको बताते हैं। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जैसा कि हम आपको बताया कि यहाँ पर हमारा 9 वोल्टेज यहाँ पर नहीं बन रहा है। देखिए, यहाँ पर हमारा 9 वोल्टेज आना चाहिए, यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज आना चाहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करते हैं क्या यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज देखने को मिल रहा है या फिर नहीं। तो देखिए, सबसे पहले इसमें सप्लाई ही अभी नहीं बन रहा है। तो देखिए, हमारा सीरीज बल्ब बंद हो गया था। तो देखिए, यहाँ पर अब हम चेक कर लेते हैं क्या यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज आ रहा है या फिर नहीं। तो देखिए, यहाँ से 24 वोल्ट, ये देखिए यहाँ पर 24 वोल्टेज से 12 वोल्टेज तो प्रॉपर बन रहा है। ये 24 वोल्टेज से 12 वोल्टेज प्रॉपर बन रहा है। अब ये 12 वोल्टेज इस 7809 के इस पिन पर आना चाहिए। तो देखिए, यहाँ पर भी हमारा 12 वोल्टेज प्रॉपर आ गया। यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज प्रॉपर आ गया। यहाँ पर अब हमारा 9 वोल्टेज बनना चाहिए। देखिए, यहाँ पर अब हमारा 9 वोल्टेज बनना चाहिए। यहाँ पर हमारा 9 वोल्टेज भी बनने लगा। उस टाइम क्या हो रहा था, उस टाइम यहाँ पर 9 वोल्टेज भी नहीं बन रहा था। पता नहीं क्यों यहाँ पर 9 वोल्टेज नहीं बन रहा था, लेकिन देखिए यहाँ पर फिलहाल हमारा 9 वोल्टेज भी बनने लगा। यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज भी प्रॉपर ओके आ गया। अब जब यहाँ हमारा 9 वोल्टेज बनने लगा, तो देखिए यही 9 वोल्टेज इस यहाँ पर 5 वोल्ट का एक रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है। यहाँ पर एक 5 वोल्ट का रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है। इस रेगुलेटर आईसी के इस पिन पर यहाँ पर सेम यही 9 वोल्टेज देखने को आपको मिलेगा। देखिए, यहाँ पर यही 9 वोल्टेज इस रेगुलेटर आईसी के फर्स्ट नंबर पिन पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जब 9 वोल्टेज देखने को मिलेगा, तो यहाँ से इसके इस वाले पिन से, यानी कि इसके 2 नंबर पिन से यहाँ पर 5 वोल्टेज आपका आउटपुट देखने को मिलेगा। मतलब हमारा 9 वोल्टेज प्रॉपर ओके है, यहाँ पर हमारा 5 वोल्टेज प्रॉपर ओके है। जब 9 वोल्टेज 5 वोल्टेज प्रॉपर ओके है और हमारा 12 वोल्टेज भी प्रॉपर ओके है, मतलब हमारा 3 सप्लाई प्रॉपर ओके है। अब जब 5 या ये हमारा तीनों सप्लाई ओके है, तो अब हम एक बार ये चीज चेक कर लेंगे क्या इसके मेमोरी आईसी पर हमको 3.3 वोल्टेज बन रहा है या फिर नहीं। तो देखिए, यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज बनना चाहिए। देखिए, यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज बनना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कितना वोल्टेज बन रहा है, यहाँ पर 2.96 के समथिंग यहाँ पर वोल्टेज बन रहा है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा सा गड़बड़ देखने को मिल रहा है। तो अब हम ये चीज़ चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर 3.3 वोल्टेज किस रेगुलेटर आईसी से बन रहा है। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करेंगे क्या ये रेगुलेटर आईसी से 3.3 वोल्ट बन रहा है या फिर नहीं। तो देखिए, यही सेम, देखिए यही वाला सप्लाई 2.95 देखिए 2.95, और यही सप्लाई यहाँ पर जा रहा है, यानी कि 2.95 और 2.95, मतलब ये रेगुलेटर आईसी से यही रेगुलेटर आईसी मेमोरी आईसी के लिए 3.3 वोल्ट सप्लाई बना रहा है। तो ये रेगुलेटर आईसी में हमको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हमको 3.3 वोल्टेज आउटपुट में देखने को मिलना चाहिए। इसके इनपुट में कितना वोल्टेज देखने को मिल रहा है, देखिए इसके इनपुट में हमको 12 वोल्टेज प्रॉपर देखने को मिल रहा है। जब 12 वोल्टेज इसके इनपुट में देखने को मिल रहा है, तो मतलब हमारे आउटपुट से 3.3 वोल्टेज बनना चाहिए, क्योंकि यही 3.3 वोल्टेज, जब तक मेमोरी आईसी को 3.3 वोल्टेज नहीं बनेगा, तब तक ये हमारा सिस्टम प्रॉपर ऑन नहीं होगा।
क्योंकि यहाँ पर ये जो मेमोरी आईसी को 3.3 वोल्टेज नहीं मिलेगा, और ये 3.3 वोल्टेज ये मेन आईसी को भी जाता है। अब 3.3 वोल्टेज मेमोरी आईसी और मेन आईसी को नहीं मिलेगा तो ये दोनों में कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा, तब तक ये हमारा साउंड सिस्टम ऑन नहीं होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हमको तो थोड़ा सा डाउट देखने को मिलेगा कि यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो सबसे पहले आप देखिए, फिर से हम एक बार यहाँ पर 9 वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर उस टाइम 9 वोल्टेज नहीं बन रहा था, तो देखिए यहाँ पर 9 वोल्टेज बन रहा है, 5 वोल्टेज बन रहा है, यहाँ पर 3.3 वोल्टेज हमारा अभी नहीं बन रहा है। तो अभी हमको क्या प्रॉब्लम देखने को मिला, अभी यहाँ पर हमको 3.3 वोल्टेज का प्रॉब्लम देखने को मिला। हम इसमें सप्लाई यहीं से काट लिया। अब देखिए यहाँ पर कोई भी सप्लाई नहीं बन रहा है, अब यहाँ पर कोई भी सप्लाई हमको देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब समस्या क्या हमको देखने को मिला, समस्या यहाँ पर एक रेगुलेटर आईसी का सबसे पहले हमको देखने को मिला, क्योंकि सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, सबसे पहले हम इस रेगुलेटर आईसी को ही ओके करेंगे। यहाँ पर देखिए क्या होता है, अगर जब तक आपका वोल्टेज प्रॉपर ओके नहीं बनेगा, जितना भी सारा इसमें वोल्टेज है, अगर सारा का सारा वोल्टेज प्रॉपर ओके नहीं बनेगा, तब तक ये हमारा साउंड सिस्टम ऑन नहीं होगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर ये जो 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर आईसी है, ये 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर आईसी को हम एक बार बाहर निकाल कर देखते हैं, क्या यहाँ पर हमारा वोल्टेज मतलब 3.3 वोल्टेज देने के बाद क्या ये हमारा साउंड सिस्टम ऑन होता है कि इसमें और भी कहीं समस्या आता है। तो देखिए सबसे पहले आपको कुछ बेसिक वोल्टेज को ही चेक कर लेना है, क्योंकि जब तक इसका सारा का सारा बेसिक वोल्टेज प्रॉपर नहीं बनेगा, तब तक ये आपका साउंड सिस्टम कभी भी ऑन होने वाला नहीं है। इस बात का आप अपने दिमाग में ध्यान बैठा लें। तो हम वही करेंगे, फिलहाल हम अपना एसएमडी से इसको ऑन नहीं करेंगे, हम इसको सोल्डर की सहायता से ही निकालने का प्रयास करेंगे। तो देखिए हम इसको सोल्डर के सहायता से ही यहाँ पर इस रेगुलेटर आईसी को निकाल दिए। देखिए ये रहा हमारा सोल्डर से हम इसको बढ़िया से निकाल लिए। अब हम अपना एक पतला सा सोल्डर से इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं। देखिए हम पतला सा सोल्डर से सबसे पहले इसको क्लीन कर लेते हैं। देखिए इस टाइप का होम थिएटर रिपेयर करना कोई बड़ी बात नहीं है, काफ़ी आसान काम होता है, लेकिन आपको प्रॉपर वोल्टेज का नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इस तरीके का होम थिएटर को रिपेयर कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ पर अगर वोल्टेज थोड़ा सा भी इधर उधर होगा या फिर कोई भी वोल्टेज मिस होगा, तो ये आपका होम थिएटर ऑन होने वाला नहीं है। तो देखिए हम सबसे पहले इसको बढ़िया से साफ कर लेते हैं। देखिए ये हमारा होम थिएटर, हम इसको थोड़ा सा बढ़िया से एक बार साफ कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा एक यहाँ पर रंगा देखने को मिला, तो हम इसको चिमटी की सहायता से बाहर निकाल लेते हैं, नहीं तो ये यही शॉर्ट होगा और बाद में हमको दिक्कत देखने को मिल सकता है। तो देखिए हम इसको यहाँ से बाहर निकाल लिए, इसको भी यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर तो हमारा सारा का सारा प्रॉब्लम देखने को मिला, यहाँ पर ये 3.3 वोल्टेज का प्रॉब्लम देखने को मिला। तो सबसे पहले हमको क्या चेक करना है, सबसे पहले हमको यहाँ पर 3.3 वोल्टेज देना है। तो अब 3.3 वोल्टेज आप किस तरीके से देंगे, तो देखिए हम इसमें एक रेगुलेटर आईसी, देखिए यहाँ पर एक छोटा सा बक कन्वर्टर देखने को मिल रहा है। देखिए इसमें वायर ऑलरेडी जोड़ा हुआ है, देखिए यहाँ पर बक कन्वर्टर देखने को मिल रहा होगा आपको। देखिए इसमें आपको कुछ सप्लाइयाँ देखने को मिलेगी, देखिए 1.5, 1.8, 2.5, 3.3 और 5.5। तो हमको क्या करना है, इसको 3.3 पर सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि हमको इससे 3.3 वोल्टेज ही आउटपुट लेना है। तो इसलिए हम इसको 3.3 पर ही सिलेक्ट कर लेते हैं। देखिए हम इसको सबसे पहले सोल्डरिंग कर लेते हैं 3.3 वोल्टेज के लाइन पर। देखिए हम इसको सबसे पहले 3.3 वोल्टेज के लाइन पर इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। थोड़ा सा इसको हम बढ़िया से, सोल्डर हमारा प्रॉपर गर्म नहीं हुआ है, इसी कारण बढ़िया से मेल्ट नहीं हो रहा है रंगा। अब देखिए इसमें यहाँ पर इनपुट प्लस और इनपुट माइनस, मतलब ये प्लस का पिन हो गया और ये हमारा माइनस का पिन हो गया, और ये हो गया हमारा प्लस आउटपुट। तो अब हम क्या करते हैं, ये हो गया हमारा प्लस पिन, ये हो गया हमारा प्लस पिन। तो प्लस पिन को हम प्लस पिन के साथ जोड़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा प्लस सप्लाई प्रेजेंट था 12 वोल्टेज, तो हम इसको यहाँ पर जोड़ लेते हैं। ये हो गया हमारा प्लस पिन, यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज आ रहा था, तो हम इसको प्लस को प्लस के साथ जोड़ लिए। ये रहा हमारा माइनस पिन, ये रहा हमारा माइनस पिन, ये हो गया हमारा माइनस। तो हम माइनस को माइनस के साथ जोड़ते हैं। तो इसका तीसरा नंबर पिन माइनस था, तीसरा नंबर पिन मतलब ग्राउंड था इसका, तो तीसरा नंबर पिन को हम ग्राउंड के साथ जोड़ लिए। तीसरा नंबर पिन हमारा ग्राउंड के साथ जोड़ लिए। बचा इसका दूसरा नंबर पिन हमारा आउटपुट था, मतलब 3.3 वोल्टेज दूसरा नंबर पिन हमारा आउटपुट था। तो हम इसको दूसरा नंबर पिन पर इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। देखिए हम इसको दूसरा नंबर पिन पर सोल्डरिंग कर लेते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर सोल्डरिंग आपको बढ़िया से कर लेना है, और इस चीज़ पर ध्यान देना है कि कहीं ये दूसरा जगह इसका प्रिंट सटे नहीं, अन्यथा हो सकता है एक प्रॉब्लम को आप ठीक करने जाए और दूसरा प्रॉब्लम इसमें देखने को आपको मिल सकता है। तो इस चीज़ पर आपको विशेष ध्यान देना है। तो देखिए हम थोड़ा सा सावधानी से इसको बढ़िया से रिपेयर करने का प्रयास करते हैं। अब देखिए अब हम इसको ऑन करिए। अब इसको ऑन करने के बाद सबसे पहले हम ये चीज़ चेक कर लेते हैं, क्या यहाँ पर हमको 3.3 वोल्टेज देखने को मिला या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमको 24 वोल्टेज देखने को मिला, यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज,
यहाँ पर 9 वोल्टेज, यहाँ पर 5 वोल्टेज, और यहाँ पर देखिए इसके इनपुट पर 12 वोल्टेज आएगा और इसके आउटपुट पर हमको 3.3 वोल्टेज देखने को मिला चाहिए। देखिए अब हमारे यहाँ पर 3.3 वोल्टेज प्रॉपर ओके आ गया। देखिए अब यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज प्रॉपर ओके आ गया और यही 3.3 वोल्टेज इस मेमोरी आईसी के 8 नंबर पिन पर 3.3 वोल्टेज आएगा। देखिए यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज आ गया, यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज प्रॉपर ओके आ गया। अब यही वोल्टेज आपको इसके 8 नंबर पिन पर भी 3.3 वोल्टेज आएगा। ये भी मेमोरी आईसी का ही कुछ रूप होगा, ये हमको समझ में नहीं आ रहा है ये क्या है, इस चीज़ पर हम समझे, इस चीज़ को हम देखेंगे बाद में। देखिए यहाँ पर 3.3 वोल्टेज ओके आ गया। अब 3.3 वोल्टेज भी जब ओके आ गया तो हम इस मेमोरी आईसी का एक बार कोर वोल्टेज को चेक कर लेंगे जो 1.2 वोल्टेज होता है। तो देखिए यहाँ पर एक छोटा सा आपको रेगुलेटर आईसी देखने को मिलेगा। इसमें 3.3 वोल्टेज या फिर 5 वोल्टेज इन होता है, 5 वोल्टेज या फिर 12 वोल्टेज इन होता है और इससे 1.2 वोल्ट इसके इनपुट, इसके आउटपुट से 1.2 वोल्टेज आउटपुट देखने को मिल रहा है। मतलब कि अब हमारा सारा वोल्टेज प्रेजेंट हो गया। देखिए 1.2 वोल्टेज भी प्रेजेंट हो गया, यहाँ पर हमारा 3.3 वोल्टेज भी प्रेजेंट हो गया। मतलब अब इससे हमको ये पता चल रहा है कि हो सकता है कि हमारा होम थिएटर रिपेयर हो गया होगा। तो अब हम देखिए अब हम इसको क्या करते हैं, सबसे पहले अब हम इसको एक बार पावर बटन यहाँ से प्रेस करते हैं। देखिए हम इसको पावर बटन प्रेस किए, पावर बटन प्रेस करने के बाद क्या इसमें कुछ हलचल हुआ या फिर नहीं, एक बार हम इसको देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस होम थिएटर को अपने साइड पलट कर रखते हैं। तो देखिए हम इसमें देखिए सॉन्ग भी प्ले किए हैं। सॉन्ग प्ले करने के बाद देखिए अब हम एक चीज़ श्योर हो गए। देखिए सबसे पहले हम आपको फिर से एक बार इसका वोल्टेज चेक करके दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा सारा वोल्टेज प्रॉपर ओके बन रहा है। देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिल गया, यानी कि 7809 के इनपुट पिन पर ये हमारा 7809 वोल्टेज आउटपुट कर रहा है। अब ये 9 वोल्टेज इस 7805 के इस रेगुलेटर के 1 नंबर पिन पर आ रहा है, ये 2 नंबर पिन से 5 वोल्टेज आउट कर रहा है। यहाँ तक हमारा प्रॉपर हो गया। यहाँ पर हमारा एक रेगुलेटर खराब देखने को मिला था, यहाँ पर एक रेगुलेटर पर हमको 3.3 वोल्टेज मिसिंग देखने को मिल रहा था, मतलब कम वोल्टेज देखने को मिल रहा था। देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को प्रॉपर ओके मिल गया। अब यहाँ पर ये हमारा 3.3 वोल्टेज भी ये रेगुलेटर से हम दे दिए, यानी कि इस बक कन्वर्टर से हम इसको 3.3 वोल्टेज दे दिए। ये 3.3 वोल्टेज भी ओके हो गया और ये 3.3 वोल्टेज हमारे मेमोरी आईसी को भी प्रॉपर ओके मिल रहा है। अब 3.3 वोल्टेज भी बन रहा है, 5 वोल्टेज भी, 9 वोल्टेज भी बन रहा है और देखिए इसका कोर वोल्टेज भी 1.2 वोल्टेज, यानी कि इस मेन आईसी का कोर वोल्टेज भी 1.2 वोल्टेज बन रहा है। इसके बावजूद भी देखिए हमारा सॉन्ग प्ले हो रहा है, उसके बावजूद भी जबकि हमारा टोन एकदम वॉल्यूम मैक्सिमम में है, उसके बावजूद भी इसमें थोड़ा सा भी साउंड देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब हम इसमें एक चीज़ श्योर हो गए कि इसका ये वाला जो साउंड आईसी होता है, ये साउंड आईसी हमारा, यानी कि ये जो साउंड आईसी होता है ये हमारा साउंड आईसी जल गया है। अब हम ये इतना श्योर के साथ कैसे बोल रहे हैं ये चीज़ हम आपको बता देते हैं। देखिए किसी भी साउंड आईसी को चेक करने से पहले सबसे पहले आप एक चीज़, किस किस केस में साउंड आईसी अपना साउंड देना बंद कर देता है। देखिए सबसे पहले तो इसका आपको इनपुट वोल्टेज चेक कर लेना है। अगर इसका इनपुट वोल्टेज मिल रहा है, अगर इसको खुराक मिलेगा, यानी कि अगर इसको इनपुट वोल्टेज मिलेगा तो इसको आउटपुट वोल्टेज तो जरूर देना चाहिए, मतलब इसके आउटपुट से कुछ तो नॉइस हमको जरूर आना चाहिए। लेकिन देखिए इस मदरबोर्ड का सारा वोल्टेज ओके है और ये आईसी हमारा 12 वोल्टेज से ये हमारा आईसी 12 वोल्टेज से ऑपरेट होता है। देखिए यहाँ पर आपको कुछ छोटा छोटा पीएफ देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि आपको सातों पीएफ इसका एक सिरा ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगा और एक सिरा 12 वोल्टेज की लाइन में कनेक्ट होगा, 3.3 वोल्टेज की लाइन में कनेक्ट होगा, 1.2 वोल्टेज की लाइन में कनेक्ट होगा। तो देखिए हम यहाँ पर आपको वोल्टेज चेक कराते हैं, आप मीटर पर ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पर इस लाइन पर, देखिए यहाँ पर इस लाइन पर 12 वोल्टेज आ रहा है, यही यानी कि यही वाला लाइन से ये 12 वोल्टेज इस आईसी को जाएगा। इस पीएफ से देखिए यहाँ पर 12 वोल्टेज मिल रहा है, मतलब ये आईसी को, इस साउंड आईसी को 12 वोल्टेज भी मिल रहा होगा। यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी 12 वोल्टेज आ रहा है, मतलब इस साउंड आईसी को भी 12 वोल्टेज मिल रहा होगा। यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी 12 वोल्टेज आ रहा है। यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। यहाँ पर हम चेक करते हैं, देखिए यहाँ पर 3.2 वोल्टेज आ रहा है, मतलब इस 3.2 वोल्टेज आईसी को मिल रहा होगा। यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी हमारा 3.2 वोल्ट इस आईसी को मिल रहा होगा। देखिए ये ट्रैक सीधा इधर से जा रहा है। देखिए आप थोड़ा सा करीब से दिखाने का कोशिश कीजिए। देखिए ये ट्रैक, देखिए जैसा कि हम आपको बताएं, यहाँ पर 3.2 वोल्टेज मिल रहा है। देखिए यही 3.2 वोल्टेज इस आईसी के इस आईसी के पिन के साथ कनेक्ट है, मतलब ये 3.2 वोल्टेज इस आईसी को मिल रहा है। यहाँ पर 3.2 वोल्टेज इस आईसी को मिल रहा है। फिर से हम यहाँ पर चेक करते हैं इस पीएफ को, यहाँ पर भी 12 वोल्टेज मिल रहा है। मतलब यहाँ पर हमारा टोटल प्रॉपर ओके सप्लाई है। देखिए इसका 1 नंबर पिन पर 12 वोल्टेज मिल रहा है। आप थोड़ा सा ऊपर से दिखाने की कोशिश कीजिए। देखिए यहाँ पर 12 वोल्टेज प्रॉपर ओके आ रहा है। इसका यानी कि इसका ये पता नहीं कितना पिन का आईसी है। देखिए इसका 1 नंबर पर भी 12 वोल्टेज मिल रहा है और इस पिन पर भी 12 वोल्टेज प्रॉपर ओके मिल रहा है। मतलब इसको 12 वोल्टेज तो इनपुट मिल रहा है, मतलब इसका जितना वोल्टेज रिकमेंड होना चाहिए वहाँ पर इतना वोल्टेज तो हमको मिल रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी ये थोड़ा सा भी नॉइस, यानी कि थोड़ा सा भी ये आउटपुट वोल्टेज हमको देखने को नहीं दे रहा है। मतलब ये आउटपुट में साउंड हमको इसको देना चाहिए अगर ये हमारा आईसी ठीक होता तो। लेकिन ये आउटपुट वोल्टेज, यानी कि ये तो आउटपुट में थोड़ा सा भी साउंड हमको देखने को नहीं मिल रहा है।
मतलब इससे तो हम ये श्योर हो गए कि हमारा ये साउंड आईसी हमारा खराब हो गया है। ये साउंड आईसी खराब हो जाने के कारण है ये हमारा होम थिएटर नो साउंड के केस में चला गया है। और उसी के केस में हो सकता है यहाँ पर ये जो हमारा 3.3 वोल्ट का ये जो लाइन है यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप हो रहा था। तो देखिए फिलहाल तो हमारे पास इस नंबर का फिलहाल हमारे पास कोई भी आईसी अवेलेबल नहीं है। अगर ये हमारे पास आईसी आता है, हम आजकल में हम इस आईसी को ऑर्डर करके मंगाएंगे। अगर ये हमारे पास आईसी आ जाता है तो हम आपको इसके ऊपर एक वीडियो बनाकर जरूर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये जानकारी अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर इसका आईसी साउंड ऐसे मिल गया तो हम इसके ऊपर पार्ट 2 वीडियो जरूर देने वाले हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।